नया निकला है मोटो में। कितने में? ये 52 में है। i5 है, 16 GB रैम है, 512 स्टोरेज है। साइड से चालू करो। एक ही बार का चार्जिंग नहीं रहती है तो नहीं चालू होगा। चार्जिंग नहीं रहती है तो नहीं चालू होगा। बटन जाइट जलेगा ना। चार्जिंग में बोलते हम लोग का डैमेज चेक ही रहता है। ऐसा कुछ तुम्हारा स्क्रीन का रहेगा तो वो हो जाता है रिटर्न रिप्लेसमेंट। आप डैमेज देख लो, पैसे तो है ही नहीं। अच्छा ही